खुश्क खांसी के लिए बहुत ही आसान और सादा सा ट्रीटमेंट है जिसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। इसे कहते हैं एक तीर से दो निशाने। इससे आपकी खांसी का मसला भी हल हो जाएगा और आपके वजन भी कम होना शुरू हो जाएगा। सर्दियों में वजन भी बढ़ना शुरू हो जाता है ना, तो खांसी के साथ साथ अपने वजन को भी कम करें और इस रेमेडी को यूज करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको अपने चैनल जैस्मीन हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स में खुश आमदीद कहती हूँ। अगर आपको खुश्क खांसी का बहुत ज्यादा मसला है, बहुत सारे सिरप, बहुत सारी मेडिसिन यूज कर चुकी हैं, तो एक बार इस रेमेडी को भी यूज करें जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। इस रेमेडी के इस्तेमाल से आपकी खुश्क खांसी का मसला हल हो जाएगा। और इसके अलावा अगर आपको बलगम वाली रेशे वाली खांसी आती है, उसके लिए भी मैंने रेमेडी शेयर की है, आपको चैनल पर मिल जाएगी और लिंक भी आई बटन में मिल जाएगा। खांसी के सिरप और मेडिसिन को कहें बाय बाय, एक बार इस नेचुरल हर्बल रेमेडी को यूज करके देखें। तो चलते हैं रेमेडी की तरफ। अगर चैनल पर नए हैं, पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन के बटन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। ये तो आप सभी जानते हैं ना, अगर बेल का बटन दबाएंगे तो तभी मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचेगी। एक अदद हमें लौंग चाहिए, इतना सा पीस हमें चाहिए दालचीनी का, थोड़ी सी हमें चाहिए लेमन ग्रास, 1 कप हमें चाहिए पानी। जिनको बहुत ज्यादा खुश्क खांसी का मसला है उनके लिए बहुत ही जबरदस्त ये है कहवा। हल्की आंच पर इसे थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। 1 कप है जो आधा कप रह जाए। तो ये देखिए हमारा खांसी का सिरप बनकर तैयार हो गया है। आपने इस सिरप को 1 कप सुबह लेना है और 1 कप आपने शाम को लेना है। इस सिरप का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। आप छोटे बच्चों को भी इसे पिला सकते हैं। अगर 3 साल से बड़ा बच्चा है ना, तो 2 से 3 चम्मच इस सिरप का पिला दें। 2 से 3 बार के इस्तेमाल से ही आपको फर्क महसूस होना शुरू हो जाएगा। खुश्क खांसी जो गले में खराश करती है उसका खात्मा हो जाएगा। सुबह को 1 कप पी लें। नाश्ता करने के बाद आप लोग चाय तो पीते हैं, तो नाश्ता करने के बाद चाय की जगह इस कप का इस्तेमाल करें और शाम को भी इस कप को पी लें 4 से 5 बजे के टाइम पे। दिन में 2 बार आपने इस कहवे को पीना है। आप देखेंगे कि 2 से 3 बार के इस्तेमाल से ही आपको फर्क महसूस होना शुरू हो जाएगा। आप अपनी खांसी को कहेंगे बाय बाय। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की रेमेडी। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगी। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दिया करें। किसी को जरूरत पड़ सकती है ऐसी रेमेडीज की, इसीलिए शेयर करना तो बेहतर है। मैं हाजिर होंगी मजीद रेमेडीज के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाजत दें और दुआ में याद रखें। खुश रहें, सबको खुशी दें और अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।